वो हमें यहाँ से जाने नहीं देगा। तो क्या करें? यहाँ से निकलने का एक ही रास्ता है। मैं सिर्फ 3 तक गिनूंगा। ठीक है? तो मुझसे साथ में जाएंगे। वो बहुत खतरनाक है बॉस। जैसे तुम उस रास्ते से भागोगे, मैं दूसरे रास्ते से भागूंगा। फिर ये मेरा पीछा करेगा। स्ट्रैटेजी सुपर बॉस। पर आपको क्या होगा बॉस? किशोर, तुम भी जवान हो, तुम्हारा सुनहरा भविष्य है। तुमने अभी तक अपनी गन तक नहीं चलाई। गन तो मेरे पास है भी नहीं। आप बिल्कुल सही कह रहे हैं बॉस। लेकिन बॉस, मैं आपके लिए अपनी जान भी दे सकता हूँ। ये वक्त इमोशनल होने का नहीं है। 1 2 3 4 5 6 बॉस। 1 2 3 बॉस, आप वहाँ क्यों खड़े? इस रास्ते से भागिए ना। तुम्हारी प्लान इन्हें मेरी सेफ्टी की जरा भी चिंता नहीं है। 2 साल से मैं इनका प्रिय हूँ, पर हमेशा इनके झांसे में आ ही जाता हूँ। आप लोग यही सोच रहे हैं ना कि इन मामूली से फूलों के लिए मैं इनका गुलाम बना हुआ हूँ, पर मैं आपको बता दूं कि सुगंध को महसूस करना इनका जुनून है। इनके घर में लैब है, मेरा मतलब परफ्यूम लैब। परफ्यूम बनाने में मेरे बॉस पूरे यूरोप में फेमस है। बूची ब्लूम, रोबोकानो, सेल्विंग जैसे बेहतरीन ब्रांड्स को मेरे बॉस ने ही बनाया है। मुझे केले की जरूरत है। सॉरी बॉस, जो आखिरी बचा था वो तो मैंने खा लिया। शायद किचन में। कोई चांस नहीं बॉस, पूरे घर में तो क्या लैब में भी एक भी केला नहीं बचा। बॉस का ये टैलेंट मेरे लिए मुसीबत बन गया है। इनकी सुनने की शक्ति भालू से भी तेज है। वेरी पावरफुल नोज। डस्टबिन से खुशबू आ रही है। इसमें सड़े हुए केले हैं बॉस। क्या हुआ बॉस? बोलिए क्या चीज? वो मास्क। हाँ, अभी देता हूँ। आपने मुझे पहले क्यों नहीं बताया बॉस? बॉस का ये स्पेशल टैलेंट कभी-कभी बहुत बड़ी प्रॉब्लम खड़ी कर देता है। ये खुशबू के प्रेमी है और हमेशा गंदी बदबू से दूर भागते हैं। बॉस, क्या हुआ बॉस? आसपास कोई मछली पका रहा है। बॉस, इंसान को क्या घर भी नहीं है। शायद ये बहुत दूसरे शहर से आ रही है। अब आप दूसरे शहर की बदबू सुनने लगे मेरे बॉस की एक और खासियत है, इन्हें सब कुछ वेल मैनेज चाहिए। घर में फर्नीचर से लेकर तकिया तक सब कुछ सेट होना चाहिए। उनकी अपनी जगह पर। खाने पीने के मामले में भी इन्हें सफाई बहुत पसंद है। अगर पेट में जरा सी भी गंदगी हो तो खाना इनके गले से उतरता नहीं है। इसीलिए मेरे बॉस हमेशा डिस्पोजेबल प्लेट और कप का इस्तेमाल करते हैं। इनकी लाइफ में हर चीज यूज एंड थ्रो है। वैसे तो मेरे बॉस एक नंबर के संसी है, पर इनका दिल बहुत अच्छा है। बॉस की कहानी से पहले आपको इनके दादाजी के बारे में कुछ जानना पड़ेगा। तो चलिए फ्लैशबैक में।